नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर समीर कुमार सिंह नैना होम्यो केयर से। आज हम लोग अपने यूट्यूब चैनल नैना होम्यो केयर पे एक वीडियो लेके आए हैं कॉमन कोल्ड कफ और उसका होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। कॉमन कोल्ड या कफ में होता क्या है पहले समझ लेते हैं। या तो रनिंग नोज होगी, कफ होगा, सोर थ्रोट होगा। तो ये या तो कोल्ड की वजह से एलर्जी या फ्लू लाइक सिम्टम्स होते हैं। और ये जब स्टार्ट होता है तो रनिंग नोज होती है, स्नीजिंग, फटीग, समटाइम्स फीवर और फिर कफ होता है। इफ़ यू हैव कफ विद थिक म्यूकस, इसका मतलब होता है कि आपको बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन हो गया है। अब इसको कैसे प्रिवेंट करेंगे, इसके लिए जान लेते हैं। अगर आप प्रॉपर हाइजीन रखें, अपने हैंड को बार बार वॉश करें, तो इससे अवॉइड कर सकते हैं। उसके अलावा अवॉइड टचिंग योर फेस, बार बार अपने चेहरे को नहीं छूना है और एक हेल्दी हाइजीन बना के रखना है, तो इससे इसको प्रिवेंट किया जा सकता है। और ये कंटेजियस होता है, इसलिए इसको देखना चाहिए कि चूँकि वायरल होता है और कंटेजियस, ये हमेशा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को कवर करता है, इन्फेक्ट करता है और उसमें खराश और ये सारे सिम्टम्स आने लगते हैं, म्यूकस बनने लगता है। रिस्क फैक्टर देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। रिस्क फैक्टर में एज में इन्फेंट और यंग एज में ज़्यादा होता है। और उसके अलावा सीजनल वेरिएशन, जब विंटर से समर्स या रेनी सीजन होता है, तब जब भी सीजनल वेरिएशन होता है तो कॉमन कोल्ड या कफ के सिम्टम्स ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा अगर आपका इम्यून सिस्टम वीक है तो भी आसानी से कोल्ड हो जाता है। बहुत से लोग कुछ ठंडी चीज़ें खा लेते हैं, जैसे ही अगर उनका इम्यून सिस्टम वीक होता है तो तुरंत कोल्ड हो जाता है। अब हम आते हैं इसका होम्योपैथिक पार्ट में। होम्योपैथिक में बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है। लेकिन एक जनरल देख लेते हैं कि कौन कौन सी दवाइयाँ अगर कोल्ड या फ्लू लाइक सिम्टम या एलर्जी है तो क्या क्या दे सकते हैं। सबसे पहले मेडिसिन हम डिस्कस करते हैं एकोनाइट। एकोनाइट मीन्स तब देते हैं जब सडन ऑनसेट के, जैसे ही कोल्ड या फीवर लाइक कोई सिम्टम शुरू होता है, अगर एकोनाइट दे दी जाए तो तुरंत आराम मिल जाता है। उसमें फीवर भी बहुत सडन राइज होता है एकोनाइट में, तो एकोनाइट इस कंडीशन में बहुत अच्छा काम करती है। दूसरी मेडिसिन है आर्सेनिक। आर्सेनिक एल्बम, अगर पेशेंट को बार बार प्यास लग रही है, थोड़ा थोड़ा पानी की प्यास लग रही है और वायरल इन्फेक्शन है, कोल्ड है, स्नीजिंग है, फीवर के साथ में है, तो आर्सेनिक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। एक और मेडिसिन है जेल्सीमियम। जेल्सीमियम में डलनेस बहुत होता है, प्यास नहीं लगती है, पेशेंट बहुत लेथार्जिक होता है और एक माइल्ड फीवर उसको लगातार एक बना रहता है। उसके अलावा अगर सोर थ्रोट है तो आरम ट्रिफाइलम एक मेडिसिन है जो कि बहुत अच्छा काम करती है। कि गले में हमेशा खराश बनी रहती है, कुछ ना कुछ म्यूकस बनता रहता है, खराश रहती है, उसमें ये आरम ट्रिफाइलम बहुत अच्छे से काम करती है। अगली मेडिसिन हम डिस्कस करते हैं ब्राइनिया। ड्राइनेस ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन, नोज में ड्राइनेस, गले में ड्राइनेस, बार बार ज़्यादा प्यास लगती है, पानी पीने का मन करता है, तो उस कंडीशन में ड्राई कफ होता है तो ब्राइनिया उसमें बहुत अच्छा काम करती है। अगर ड्राइनेस के अलावा अगर म्यूकस बार बार बन रहा है गले में, तो टिनेशियस म्यूकस होता है, तो वो उसमें कालीबाई क्रोम बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। उसके अलावा लेडीज़ में ज़्यादातर अगर कफ होता है तो देखा है पल्सेटिला दिया जाता है, जो कि बिल्कुल प्यास नहीं लगती है उसमें और बहुत माइल्ड सिम्टम्स होते हैं। ओपन एयर पेशेंट प्रेफर करता है और इस तरह के सिम्टम्स अगर हैं तो पल्सेटिला दिया। तो ये कुछ कॉमन मेडिसिन हैं जो सिम्टम के आधार पर अगर दी जाएँ तो कॉमन कोल्ड से जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। थैंक यू।